आज आपके लिए लेकर आया हूँ एक प्रोडक्ट। ये छोटा सा है देखने में, लेकिन बड़े काम की चीज़ है। मैं आपको दिखाने वाला हूँ इसके अंदर क्या है, देखिए आप पहले। ये है बोया का माइक, जो बहुत ही काम की चीज़ है साउंड के लिए। ये हम दोस्तों यूट्यूब पे वीडियो बनाते हैं उसके लिए भी, या फिर हम इसको आजकल स्कूलों की क्लास ऑनलाइन चल रही हैं कोविड की वजह से, तो उसमें भी जिससे साउंड प्रॉब्लम ना हो, बैकग्राउंड नॉइज़ ना आए, उसके लिए ये सबसे अच्छा प्रोडक्ट है। यह दोस्तों मैं पड़ा था 750 रुपीज़ का, जो मैंने अमेज़ोन से परचेज़ करा था। ये बोया का बहुत अच्छा और सस्ता माइक है, ज़्यादातर यूट्यूबर्स इसे यूज़ करते हैं। चलिए तो हम अब इसकी अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। तो गाइज़ कुछ इसके फ़ीचर्स के बारे में बात कर लेते हैं। इसमें क्लिप ऑन माइक फॉर स्मार्टफोन। गाइज़ ये स्मार्टफोन और DSLR दोनों में वर्क करता है, PC में भी वर्क करता है। इसकी जो साउंड क्वालिटी है बहुत अच्छी है, नॉइज़ को ज़्यादा से ज़्यादा कंट्रोल करता है ये। तो गाइज़ चलो इसे ओपन करते हैं और इसके ओपन करने के बाद देखते हैं। ये बोया का लेवलियर माइक्रोफोन है। गाइस इसमें और भी महंगे प्रोडक्ट आते हैं, लेकिन ये एक नॉर्मल रेंज में बहुत अच्छा प्रोडक्ट है। चलिए देखते हैं इसके अंदर क्या है। बस ये इसे कौन पढ़ेगा, हम भी नहीं पढ़ेंगे। ये कुछ स्टिकर्स हैं, बोया के स्टिकर्स हैं। ये एक वारंटी कार्ड है, इसकी वारंटी भी मिलती है 1 साल की। ये वारंटी कार्ड है। और ये बैग बड़ा प्यारा है। ये पैक, ये ओपन। तो भाई चलो देखते हैं इसके अंदर क्या क्या प्रोडक्ट है। ये खाली हो गया। ये एक बोया क्वालिफाइड सर्टिफिकेट, वेस्ट ऑफ टाइम। तो गाइज ये है हमारा माइक बोया का। इसकी केबल बहुत लंबी है और ये 3.5 mm जैक में लगता है। ये देखिए गाइज, कैमरा और ऑफ स्मार्टफोन। ये स्मार्टफोन के लिए भी है और कैमरे के लिए भी है। तो कैमरे पे अगर हम रिकॉर्ड करते हैं तो ये हमें स्विच ऊपर करना पड़ता है, और स्मार्टफोन पे करते हैं तो नीचे करना पड़ता है। ये हमारा माइक है। तो देखिए इसके साथ कुछ प्रोडक्ट आते हैं। और ये एक कनेक्टर आता है अपने PC में कनेक्ट करने के लिए, और भी उसके बाद एक सेल आता है जो हमें इसमें डालना पड़ेगा। और ये क्लिप आती है जो हम अपने माइक में लगा के कॉलर पे लगा सकते हैं। मैं आपको दिखाता हूँ गाइस। ये देखिए, ये क्लिप हमें इस माइक में ऐसे लगानी है, फिर हम इसे ऐसे लगा सकते हैं। और ये नॉइज़ कैंसलेशन के लिए आता है, ये बहुत सॉफ्ट है। ये हमें अपने माइक पे लगाना है ऊपर। गाइस अच्छे से लगा लेना इसे। तो गाइस इसमें फिर सेल डालना है। देखिए यहाँ सेल डलेगा, इस सेल को बाहर निकाल लेते हैं। गाइस ये बैटरी हमें इसमें डालनी है। गाइस इसमें लिखा है कि प्लस ऊपर की साइड, माइनस नीचे की साइड। तो इसमें प्लस, ये वाला हमारा प्लस है, तो इसे ऊपर की साइड करके डाल, इसे बंद कर देना है। और इसे स्मार्टफोन से अगर शूट करते हो तो स्मार्टफोन पे, कैमरे से शूट करते हो तो कैमरे मोड पे करते हैं। अब गाइज मैं आपको इसकी साउंड सुनाता हूँ। तो गाइज अब मैं आपको इस माइक की आवाज़ सुनाता हूँ। ये जो मेरी आप आवाज़ सुन रहे हैं ये विदाउट माइक है। अब मैं आपको माइक की आवाज़ सुनाता हूँ। सो गाइज ये जो आप आवाज़ सुन रहे हैं ये माइक के साथ आवाज़ सुन रहे हैं मेरी। ये माइक में मेरी आवाज़ रिकॉर्ड हो रही है, और वो जो आप पहले आवाज़ सुन रहे थे वो विदाउट माइक थी। सो आप बताइए कि माइक
के साथ आवाज़ अच्छी आती है या विदाउट माइक अच्छी आती है आवाज़। गाइज़ मेरे को भी बहुत प्रॉब्लम थी साउंड की। मैं अपनी यूट्यूब पे ब्लॉग शूट करता था या बाइक पे भी, तो थोड़ा प्रॉब्लम होती थी, नॉइज़ की बहुत प्रॉब्लम होती थी मुझे। इसीलिए ये मैंने अपने लिए भी मंगाया, तो सोचा मैंने आपको भी क्यों ना सजेस्ट किया जाए। कोई आप वीडियो बनाते हो या फिर यूट्यूब पर अगर वीडियो बनाने की सोच रहे हो तो ये माइक सबसे बेस्ट है, नॉर्मल रेंज में है और सबसे बेस्ट माइक है। और आप कहीं पर अगर ऑनलाइन स्पीच देते हो या कुछ भी करते हो तो ये माइक सबसे बेस्ट है। सो गाइज आपको कैसा लगा मेरा आज का रिव्यू देखकर? माइक की प्रॉब्लम मतलब साउंड प्रॉब्लम सबको रहती है, वीडियो की प्रॉब्लम सबको रहती है शुरू में, धीरे धीरे ही सब सीखते हैं। तो मैंने आपकी साउंड की प्रॉब्लम आज दूर कर दी इस माइक के द्वारा। तो अब आप देखिए आगे मेरे और भी रिव्यू देखने के लिए, अनबॉक्सिंग देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करिए। कुछ दिनों बाद आपको मेरे व्लॉग्स भी दिखेंगे बाइक वाले, तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। मुझे आपके सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है दोस्तों, तो ऐसी मेरी वीडियोस देखते रहिए। थैंक यू, गुड बाय।